आप सोते वक्त खर्राटे लेते हैं या तो फिर खर्राटे लेने वाले इंसान से परेशान है या फिर आपने खर्राटे लेने वाले इंसान को कभी देखा है? अगर हाँ तो आपके लिए मैं लेकर आया ऐसा गैजेट जो आपके खर्राटों को जैसे गायब ही कर देगा। पर मैं आपको गैजेट के बारे में बताऊं उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी सिलेक्ट कर लेना। जैसे ही हमारी न्यू वीडियो आएगी तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। खर्राटों की वजह से हमें पूरी रात नींद नहीं आती है और सुबह उठने में दिक्कत होती है, जिसकी वजह से हमें पूरे दिन नींद नहीं आती है और हमारे काम में मन नहीं लगता है। और हमारे साथ सोने वाले इंसान की भी नींद खराब होती है, जिसकी वजह से उसकी भी ऐसी हालत हो जाती है और इसी वजह से हमारे रिश्तों में दरार पड़ सकती है। पर कोई बात नहीं, आपकी अच्छी नींद के लिए और आपके रिश्तों को बरकरार रखने के लिए आपके लिए पेश है छोटा सा और हल्का फुल्का गैजेट जिसका नाम है स्नोर सर्कल। साथियों, खर्राटे बंद कैसे करें इससे पहले जानना यह जरूरी है कि खर्राटे आते क्यों हैं। खर्राटे आने के कई सारे रीजन है, पर उसमें मेन रीजन यह है कि रात को सो जाने के बाद सांस लेते टाइम हमारी जीभ गले की तरफ चली जाती है, जिसकी वजह से हमारे गले की नली ब्लॉक हो जाती है और जब भी हम श्वास अंदर बाहर करते हैं तो श्वास को बाहर निकलने में दिक्कत होती है, जिसकी वजह से अंदर वाइब्रेट होता है, उसकी वजह से आवाज आती है, जिससे हम स्नोर या तो खर्राटे कहते हैं। अब जान लेते हैं कि यह डिवाइस काम कैसे करता है। यह गैजेट EMF+10 टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से आपकी नींद खराब करे बिना और आपको पता चले बिना आपके खर्राटे को आराम से बंद कर देता है। इस गैजेट में बहुत ही इंटेलिजेंट सेंसर लगा होता है जो आपकी सांस लेने की प्रक्रिया को मॉनिटर करता है और आपकी जीभ को आगे की तरफ रखने के लिए उत्तेजित करता है, जिसकी वजह से आपकी जीभ पीछे गले की तरफ नहीं जाती है, जिसकी वजह से गले में सांस को आने जाने के लिए रास्ता क्लियर मिल जाता है। तो सांस आसानी से अंदर बाहर जा सकती है, तो कोई वाइब्रेट उत्पन्न नहीं होगा, तो कोई खर्राटे का आवाज भी नहीं आएगा। इस तरह खर्राटे को गायब कर दे। साथियों, आपको खर्राटे बंद करने के कई सारे इलाज मिल जाएंगे, खर्राटे बंद करने के कई सारे नुस्खे मिल जाएंगे, आपको बाजार में कई सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे। बट उन सभी प्रोडक्ट में क्या होता है कि कभी नाक में कुछ प्रोडक्ट डालना पड़ता है या तो कुछ चिमटा रखना पड़ता है या तो नली का इस्तेमाल करना था। पर इस गैजेट में ऐसा कुछ झंझट मारी नहीं है, जिसकी वजह से आपको कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता, कोई भी नुकसान नहीं होता है। स्नोर सर्कल को यूज करना इजी और आसान है। आप वीडियो में देख सकते हो, सोते वक्त इसमें दी गई पट्टी को गले के नीचे चिपका देना है और उसमें स्नोर सर्कल को अटैच कर देना है और सो जाना है। आप सुबह उठोगे तो आपकी नींद पूरी हो चुकी होगी और आपको फ्रेशनेस फील होगा। इस डिवाइस को आप मोबाइल के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक ऐप डाउनलोड करना रहेगा जिसका नाम है स्लीपर। उस ऐप में आपकी पूरी रात की गतिविधियों को दर्शाया जाता है। सेंसर जो भी मॉनिटर करता है उसमें बताया जाता है और आप उसमें बहुत कुछ एनालिसिस कर सकते हैं। इस गैजेट के साथ मैग्नेटिक चार्जर मिलता है जिससे आप आसानी से इसे चार्ज कर सकते हैं। अगर आप भी अपने खर्राटों से छुटकारा पाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन पे दी गई लिंक से इसे फटाफट अपने घर पे मंगवा लीजिए। और साथियों, यह गैजेट आपको कैसा लगा कमेंट करना मत भूलो। और हाँ, ये वीडियो आपको यूजफुल लगा तो एक लाइक कर देना, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत वक्त लगता है और मेहनत लगती है दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो।